कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। आपका हमारे चैनल में स्वागत है। ऑल राउंडर इंडियन शाहरुख एंड एरन। और आज का हमारा टॉपिक है मेकिंग अ साउंड ऑफ ड्यूक फ्रॉम स्कूटी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, नॉर्मल स्कूटी की आवाज़ कुछ ऐसी होती है। देखिए दोस्तों, इससे हम ड्यूक की आवाज़ निकाल सकते हैं, बट वो ड्यूक जैसे सिमिलर नहीं होती है। अगर आप उसे कह सकते हैं कि ड्यूक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ये देखिए, अभी आप देख सकते हैं कि नॉर्मल साउंड आ रही है जैसे स्कूटी में आती है। और आप देखिए, देखो आपने कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है, बट ये कुछ ड्यूक से सिमिलर नहीं है। चलिए दोस्तों इसे टेपिंग कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे दोस्त ने टेपिंग कर दी है। देखिए कितनी शानदार आवाज़ आ रही है। और हाँ, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके शेयर और कमेंट ज़रूर करना। थैंक यू दोस्तों, बाय।